दोस्तों, अगर सैमसंग रेफ्रिजरेटर में पीसीबी बोर्ड पर लाइट 3 टाइम ब्लिंक कर रही है, तो इसका मतलब होता है कंप्रेसर साइड का एरर। इस कंडीशन में अक्सर कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होता या करंट ज्यादा ड्रॉ करता है या वाइंडिंग/लॉक इशू होता है। सिर्फ पीसीबी बदलने से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, पहले कंप्रेसर चेक करना बहुत जरूरी है। रेजिस्टेंस, एम्पियर और स्टार्ट कंडीशन प्रॉपरली टेस्ट करें। फॉलो फॉर मोर रेफ्रिजरेटर रिपेयर टिप्स।